नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा पूरा। दोस्तों, आज हम आपको खर्राटो यानी स्नोरिंग, स्लीप एपनिया जैसी समस्या को दूर करने वाले कुछ लाभकारी अभ्यास बताएंगे। खर्राटो को लेकर ऐसा माना जाता है कि जब हमारे गले का हिस्सा सकरा हो जाता है और ऑक्सीजन उस रास्ते से होकर जाती है तो उसके आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होने लगते हैं, जिस कारण हमें खर्राटे आते हैं। इससे आपके आसपास सोए लोगों की नींद खराब होती है और खर्राटे लेने वाला और खर्राटे झेलने वाला दोनों को इससे परेशानी होती है। दोस्तों, आप योगासनों और ब्रीदिंग अभ्यासों के नियमित प्रैक्टिस करने से खर्राटो, स्नोरिंग और स्लीप एपनिया जैसी समस्या को दूर कर सकते हैं और फिट और हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। दोस्तों, सोते हुए जब कुछ लोग सांस लेते हैं तो एक घरघराती सी आवाज आती है, इसे ही खर्राटे कहते हैं। दोस्तों, हल्के खर्राटे कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर खर्राटे तेज और जोर जोर से आए तो यह अनेक स्वास्थ्य समस्याओं का कारण जैसे स्लीप एपनिया, हृदय रोग, डायबिटीज और अन्य समस्याओं का कारण बनते हैं। इस समस्या को दूर करने के लिए सबसे पहले हम ग्रीवा संचालन का अभ्यास करेंगे। ऐसे ही आपने पद्मासन, सुखासन, किसी भी आरामदायक आसन पर ऐसे कमर गर्दन बिल्कुल सीधी करते हुए ऐसे बैठ जाते हैं और ऐसे सबसे पहले आपने अपनी गर्दन को ऐसे राइट साइड ले जाना है, फिर सेंटर में आना है, फिर लेफ्ट साइड ले जाना है। ऐसे ही आपने 8 से 10 बार अपनी गर्दन को ऐसे अप डाउन करना होता है। इसके बाद आपने ऐसे अपनी गर्दन को पीछे करते हैं और सांस छोड़ते हुए ऐसे आगे। और फिर इसके बाद ऐसे अपनी गर्दन को गोल गोल घुमाते हैं, फिर एंटी क्लॉकवाइज, फिर सीधे। इसके बाद हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे सिंहासन योग। दोस्तों, यह खर्राटों की समस्या को दूर करने के लिए सिंहासन योग बहुत अच्छा अभ्यास है। आपने ऐसे ही पद्मासन पर ऐसे बैठ जाते हैं या फिर वज्रासन पर बैठकर भी इस अभ्यास को प्रैक्टिस कर सकते हैं। और फिर ऐसे आपने अपने घुटनों के बल ऐसे आना है और अपने दोनों हाथों को ऐसे पीछे की तरफ कर लेते हैं। इस अभ्यास को करते समय आपने अपनी दोनों आंखों से ऐसे अपने भूमध्य को देखना है और बड़ा सा मुंह करते हुए अपनी जिह्वा को बाहर करते हुए सिंह की भांति दहाड़ करनी है ऐसे। ऐसे ही इस सिंहासन योग को आप 3 से 5 बार नियमित प्रैक्टिस करें। दोस्तों, खर्राटों की समस्या को दूर कर हम करेंगे मत्स्यासना योग। सबसे पहले आपने ऐसे ही पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने हिप्स के नीचे से ऐसे रख लेते हैं और ऐसे अपने सिर को ऐसे मोड़ लेते हैं और ऐसे आपके दोनों पैर बिल्कुल सीधे, पंजे ऐसे आगे की तरफ तने हुए हों और एक आरामदायक अवधि के लिए 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट तक ऐसे ही इस सरल मत्स्यासना योग की पोजीशन पर रहें। नॉर्मल ब्रीदिंग। दोस्तों, इस अभ्यास को करने से हमारे थायराइड, पैराथायराइड से जुड़े सभी विकार दूर होते हैं और यह अभ्यास गले में टॉन्सिल्स, गले में संक्रमण, गले में खराश जैसी समस्या को दूर करने के साथ साथ स्नोरिंग यानी खर्राटों की समस्या को दूर करने के लिए बहुत अच्छा और सरल अभ्यास है। और फिर ऐसे धीरे धीरे सीधे ऐसे ही इस सरल मत्स्यासना को आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद इस अभ्यास को हम पद्मासना लगाकर भी प्रैक्टिस करेंगे। ऐसे अपने राइट पैर को उठाकर लेफ्ट थाइस के पास और लेफ्ट पैर को उठाकर राइट थाइस के पास ऐसे रख लेते हैं, ऐसे पद्मासना को लगा लेते हैं और ऐसे अपने सिर को ऐसे मोड़ लेते हैं और अपने दोनों हाथों से ऐसे अपने अंगूठों को ऐसे पकड़ लेते हैं और एक आरामदायक अवधि के लिए जितनी देर आप इसे होल्ड करके रख सकते हैं, होल्ड करके रखें। नॉर्मल ब्रीदिंग। और फिर सीधे। अब हम करेंगे हलासना को वेरिएशन के साथ प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने थाइस के पास ऐसे रख लेते हैं और फिर इसके बाद आपने अपने दोनों पैरों को ऐसे ऊपर को उठा लेते हैं और फिर इसके बाद आपने ऐसे श्वास अंदर भरते हुए धीरे धीरे ऐसे अपने पैरों को ऐसे पीछे ले जाते हैं
ऐसे आपके पंजे जमीन को स्पर्श कर रहे हो और आपके पैर बिल्कुल सीधे रहे। ऐसे अपने दोनों हाथों से ऐसे अपने पंजों को पकड़ सकते हैं और एक आरामदायक अवधि के लिए 2 मिनट से लेकर 5 मिनट तक ऐसे ही इस आसना को प्रैक्टिस कीजिए। नॉर्मल ब्रीदिंग, अपना समस्त ध्यान अपने श्वासों के आवागमन पर रखते हुए इस आसना योग की पोजीशन पर रहते हैं और फिर धीरे धीरे ऐसे सेंटर में आ जाते हैं। सबसे पहले ऐसे ही पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों पैरों को ऐसे ऊपर को उठा लेते हैं। श्वास अंदर भरते हुए ऐसे आपने ऐसे अपने दोनों पंजों को जमीन पर स्पर्श करा लेते हैं। अपने दोनों पैर बिल्कुल सीधे और पंजे जमीन को स्पर्श कर रहे हों और अपने दोनों हाथों को ऐसे इंटरलॉक कर लेते हैं और एक आरामदायक अवधि के लिए 2 मिनट से लेकर 5 मिनट तक ऐसे ही इस हलासना योग की पोजीशन पर रहते हैं। अपना समस्त ध्यान अपने श्वासों के आवागमन पर रखिए। दोस्तों, जब आप ऐसे ही साधना को एक आरामदायक स्थिति में प्रैक्टिस कर लेते हो तो इसी की नेक्स्ट वेरिएशन को करने के लिए आपने अपने दोनों पैरों को ऐसे अपनी फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ के अनुसार जितना आप फैला सकते हैं उतना फैला लेते हैं। और फिर धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। ऐसे ही से आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए।